अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम आपको सिखाएंगे कि बाइक की चाइना बाइक है मेरे पास। तो इसकी ये टाइमिंग चैन है, ये मेरे पास है। ये मैंने क्रॉन लफान के लिए, इसका ये नंबर लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये मैं आपको डाल के दिखाऊंगा कि ये किस तरह इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले हमने ये इसकी टिक्की खोल लेनी है, ठीक है। उस साइड पे जो 10 नंबर का बोर्ड लगा होता है 10 की टी से खुल जाएगा। अब हम इसकी टाइमिंग सेट करके हम आपको दिखाते हैं कि कैसे खोलते हैं। तो यहाँ पर ये देखें, ये टी का निशान होता है यहाँ पर, इसके निशान के बराबर, ठीक है। और ये निशान जो है इस कट के सामने हो, तो ये इसकी टाइमिंग सेट होती है, ठीक है। तो अगर ये टाइमिंग अपनी जगह पर ना हो तो ये बाइक स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि टाइमिंग हम सबसे पहले हम इसको खोलते हैं। ये हम खोल कर आपको दिखाते हैं। तो ये 3 बोल्ट होते हैं, 9 नंबर की चाबी से या रिंग पाने से हम खोल सकते हैं, ठीक है। बहुत ही इजी है, इसमें कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। तो ये नट खोल के हमने ये गरारी बाहर निकाल लेनी है। ये देखिए, ये बहुत ही सिंपल है। इस तरह हम ये गरारी निकाल लेंगे, इसको खोल के आपको दिखाएंगे। तो ये जो ये पाना होता है इसको डाल के हम, और बहुत ही सिंपल है। और अब हम इसके ज़रिए, तो ये यहाँ से ये पाना हमारे पास एक हथौड़ी, और यहाँ पर पंच करना, ये बहुत ही ईजी है। पंच करने से ये हम आसानी से खोल सकते हैं। तो यहाँ पर 2 नट लगे होते हैं, एक ये होता है और एक ये नीचे लगा होता है नट, ठीक है, यहाँ लगा होता है। तो हम इन दोनों को खोलेंगे और आप देख सकते हैं ये इसका ऑयल भी काफ़ी लीक हो रहा है। तो हम इसमें इसके सीलें और छल्ला भी डाल के आपको दिखाएंगे। नहीं, मैंने दोस्तों ये देख लो, हमने खोल लिया, बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो अब हम इसकी आपको टाइमिंग चेन चेंज करके दिखाएंगे। तो ये इसकी टाइमिंग चेन है, ठीक है, बहुत ही सिंपल है इसको निकालना। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हमने इसका ये नट खोलना है, ये बड़ी गोट होती है, ये उसका नट है, इसको खोल लिया। तो ये बहुत ही आसानी से, ये छोटी गोट होती है,